कितना सुंदर बात जब ये शरीर से कि आत्मा निकल गई वही करिए सुखावल बाबा सब कोई बोली सब बतियाई लेकिन तो हाथ भाई सभी बात कहना है क्या जल्दी ले चलो नहीं तो बदबू रहेगा भाई देखिए जो आत्मा हम लोग को दुख रहे हैं उनकी छोटी बच्ची महिमा आप बच्ची की तरफ से बहुत रुपये से बच्ची को सुबह 9 बजे के बाद आशीर्वाद की कामना लेकर कहना है